أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا بالقاسم محمد وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پہلے اپنے آپ کو پھر آپ سب کو نصیحت کرتا ہوں درخواست کرتا ہوں کہ تقویٰ اختیار کیجیے کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے پانے والے تیری نعمت پر شکر کی توفیق عطا فرما لوگوں کو معاف فرما اور سب کی عاقبت بخیر فرما حضور پر محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہماری گفتگو اسلامی اقتصاد بینکنگ اور اس قسم کے مسائل پر چل رہی تھی میں چاہتا ہوں کہ ایک یا دو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور خطبوں میں ان کو مزید سمجھا دوں جیسے کہ بہت سے سوالات ذہن میں اٹھ رہے ہیں اور اٹھنے بھی چاہیے جیسے کہ مولانا نے فرمایا کہ تجارت سے پہلے اگر کوئی احکام شریعہ کو نہیں سمجھے گا تو بہت زیادہ ڈر ہے کہ وہ ربا سود میں پڑ جائے گا اور یہ گناہ عظیم ہے ربا کے بارے میں کہیں کسی کے ذہن میں کوئی غلط فہمی نہ پیدا ہو کہ ربا سے بچنے کے لیے مثلا کچھ ہیلے کر دیے جائیں کسی طریقے سے بچنے کی کوشش کی جائے اسلام نے جو تعریف یا جو ربا کے بارے میں بات کی ہے وہ بالکل کرسٹل کلیئر بلیک اینڈ وائٹ ہے اہل سنت کے ہاں ایک حدیث پائی جاتی ہے کہ جس میں دوسرے خلیفہ سے بات نقل کی گئی ہے کہ ربا کی آیتیں اسلام کے بالکل آخری دور میں آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت ناساز تھی ہم ان سے تفصیلات نہیں پوچھ سکے کہ اس سے مراد کیا ہے لیکن کیونکہ ہمارے ہاں ہدایت کا سلسلہ رسول اکرم کے ذریعے آئمہ معصومین تک پہنچا اس لیے آئمہ معصومین علیہ السلام نے ہمیں ایک ایک جزیات سے آشنا کروایا اور ہمارے لیے آج بھی اسلامک بینکنگ نہ بہن مانا کہ جو دنیا میں رائج ہے بہت ہی واضح اور آسان ہے اور اسی لیے آج کی جو رائج اسلامک بینکنگ ہے اس میں سب سے پہلے جس نے واضح طور پر کچھ لکھا اور لوگوں کو اس طرف مائل کیا وہ آیت اللہ العظمیٰ شہید باقر صدر رحمۃ اللہ علیہ کہ انہوں نے آج بھی لکھا جاتا ہے اس بات کو کہ اسلامک بینکنگ پر جو سب سے پہلا نظریہ دیا گیا وہ شہید باقر صدر نے دیا اللہ مقام الرحمٰ اور وہاں سے پھر لوگوں کی سوچ آگے بڑھی پھر پاکستان میں کیونکہ بعض لوگوں کو ضیاء الحق نے بعض پوسٹوں پہ بٹھا دیا وہ مدرسوں سے تھے انہوں نے بھی اس پوسٹ سے اسلامک بینکنگ کو آگے بڑھایا ٹھیک ہے ہمارے مسئلہ کے اختلاف اپنی جگہ پر ہیں لیکن کام کرنے والوں کا نام تو آنا چاہیے علامہ تقی عثمانی صاحب نے باقاعدہ طور پر اس میں کام کیا اور بہت آگے بڑھایا روش میں ہمارے اور ان کے کچھ اختلافات ضرور پائے جاتے ہیں لیکن اصل ربا کی حرمت تو قرآن مجید سے ثابت ہے تو نہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب ربا کا یہ ہوں ربا کا یہ نہ ہم کہہ سکتے ہیں ہمارے لیے ایک آسانی ہے ان کے ہاں وہ آسانی نہیں ہے ہمارے لیے آسانی یہ ہے کہ حضور اکرم کے وصال کے بعد 12 اماموں سے خصوصاً 11 اماموں سے لوگ اقتصاد کے مسائل اور کرنسی کے مسائل اور بہت سی چیزیں پوچھتے رہے اور آج ہمارے لیے مراج تقلید نے قرآن حدیث اور اقوال معصومین کے ذریعے چیزوں کو بہت واضح فرما دیا اس لیے ہم اس مشکل کا شکار نہیں ہوتے کیونکہ میں ابھی بھی اسٹیٹ بینک کا اسلامک بینکنگ کے شریعہ ایڈوائزر کمیٹی کا ممبر ہوں گفتگو جب ہوتی ہے مطالب آتے ہیں تو ہم بہت آسانی سے ایک چیز کو کلیئر کر دیتے ہیں کہ یہ ہمارا نظریہ یہ ہے نا لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اہل سنت بھائیوں کو بہت سی جگہوں پر کہنا پڑتا ہے کہ اس میں
रिबा का शायबा आ रहा है इसलिए इसे बच जाया जाए, ठीक है, कोई उनकी फिका का अपना एक तरीकेकार है। तो हमारे लिए बहुत आसानी, इसलिए बेहतर था कि मैं इन नुकात को चंद साल पहले भी थोड़ा बहुत इशारा किया था, लेकिन इस दफ़ा मैंने चाहा कि थोड़ी तफसील से चीज़ों को आप तक पहुँचा दूँ। मैंने बैंक में पैसे रखवाने के बारे में एक उमूमी नज़रिया तमाम मराजे से लेकर आपको दे दिया, बैंक हो, सेविंग स्कीम हो, या कोई भी ऐसा तरीका जो राइज है उसमें आप अपने पैसों की हिफाजत के खाते पर पैसा रख सकते हैं, बता चुका हूँ, सब याद दिला रहा हूँ। लेकिन इसलिए कि आपका पैसा ज़्यादा हो, आपको फ़ायदा मिले, सारा मसला नियत पर है। किसी ने मुझे कहा कि मौलाना ये तो कोई बात ना हुई, मैंने कहा मुझे इतना बता दें, अच्छी मिसाल नहीं है, मैंने कहा बता दें निकाह और जिना में क्या फ़र्क। निकाह में लड़का और लड़की दोनों कबीलतों का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, लड़की कहती मैं अपने आप को तुम्हारे निकाह में देता हूँ, लड़का कहता है मैं कबूल करता हूँ, और इसके ज़रिए हज़ारों चीज़ें जो हैं वो फाइनल हो जाती हैं, शरीयत फाइनल की हुई है, बस तुम्हें कबूल करने जैसे चेक पे साइन किए। लेकिन जिना में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, कोई नहीं, किसी पर कुछ नहीं, और गुनाह ने कबीरा में से करार दे दिया गया। तो ये ना आके कहा कर मौलाना इसमें क्या, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि ये लोग आके कहते हैं कि बै जो है मिसल रिबा है, अल्लाह व हर्रम रिबा, ये क्या बात हुई, अल्लाह सुबहान तआला ने बै को हलाल करार दिया, यानी खरीद फरोश को, और रिबा को हराम करार दे दिया। अल्लाह ताला बेहतर जानता है। अभी मैं एक मिसाल देता खातून की, जिन्होंने हमें अप्रोच किया कि मेरी बेटी का कोई मेडिकल का मसला हुआ था। अब हमारे यहाँ वाकयन अफसोस है कि कर्जुल हसना का कोई तरीक़ेकार बाकायदा नहीं है। तकरीबन 30 साल पहले हमने एक कर्जुल हसना सिस्टम शुरू किया, कुछ अरसे तक अच्छा चला, उसके बाद वो कर्जुल हसना जो कर्जुल हसना में तब्दील हो गया। हम मांगते रहते थे और वो लोग हंसते रहते थे, और हमारे पूरे जो हमारी कमेटी थी उसके सारे पैसे अल्लाह की राह में आगे चले गए। तो फिर वो सिस्टम ख़त्म। ये खातून कहती है कि मुझे मसलन 50,000 रुपये की ज़रूरत थी, कहीं से नहीं मिला, तो एक मोहल्ले का एक आदमी था पठान था उसके पास वो देता था, आखिर मैंने जाके ले ली। 3 साल हो गए हैं मैं किस्त अदा नहीं कर सकी हूँ, सिर्फ सूद अदा करती हूँ 50,000 रुपये। आप देख रहे हैं कितनी मुश्किल। तो इसीलिए जो मैंने अपनी गुफ्तगू में कुरान मजीद की आयत का रेफरेंस दिया था कि अल्लाह ताला फरमाता है मन अल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना, कौन है तुम में से जो अल्लाह ताला को क़र्ज़न हसना दे ताकि अल्लाह ताला उसको चंद बराबर उसको वापस लौटा। इसलिए चले कोई कमेटी काम नहीं कर सकती, एक हमारी अब नई कमेटी बनी है अलहम्दुलिल्लाह, वो काम कर रही है, लेकिन वो गारंटीज वगैरह इतनी हाई मांगती है कि आम लोग उस हद तक पहुँच नहीं सकते, लेकिन काम चल रहा है, खुरासान के पास जो सिस्टम है बनाया हुआ। तो आप भी कर्जुल हसना के काम को आगे बढ़ाए, ज़ाती तौर पर ये 2-5 हज़ार 10 हज़ार 25 हज़ार देने से ना नुकसान जो अहल है, लेकिन बाज़ लोगों के मसाइल हल हो जाते हैं। इसलिए कर्जुल हसना को राइज कीजिए। जब आप कर्जुल हसना देते हैं, मैंने बता दिया शरीयत में कर्जुल हसना से मुराद ये नहीं है कि जनाब आपने दे दिया वो वापस दे तो दे ना दे तो नहीं। टाइम, जगह, दिन, किस सूरत में वापस करेगा सब मुअय्यन होना चाहिए। कर्जुल हसना का मतलब ये कि सिर्फ आप सूद नहीं ले रहे उसमें, हत्ता मैंने मिसाल दी थी गाड़ी एक साफ करने का कहें तो कहें वो आप नहीं कह सकते। इसलिए जिनके पास भी कोई इम्कान है वो अपने नज़दीक वालों को, अतराफ वालों को ये कर्जुल हसना दें, इसलिए कि ये उनको नहीं दे रहे होते, अल्लाह ताला को दे रहे होते। दुरूद पढ़ने मोहम्मद अगला नुकता हमारा ज़ाहिरन क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की बात करता चलूँ, इसलिए कि आजकल बहुत राइज हो गया है। मैंने कुछ नुकात लिखे थे ताकि आपकी तरफ तवज्जो करता हूँ आ जाऊँ। तो क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड में आप साइन करते हैं कि अगर आपने डेबिट कार्ड, तो खैर जब तक आपके अकाउंट में पैसा ना हो आप इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। क्रेडिट कार्ड का मसला ये कि आपने साइन किया कि अगर आपने डिले किया तो आप फाइन पे करेंगे, तो आप अपने आप को बचाते रहें। अब मैं बता दूँ, अब ये इक्तिसादी गुफ्तगू से हट के बता दूँ, क्रेडिट कार्ड ऐसी बीमारी है कि एक बार अगर लत लग गई ना, ये उस नशे से बदतर कर देता है इंसान। और ख़ासकर जिसके पास 4 क्रेडिट कार्ड हो ना, वो अपना वसीयतनामा लिखिए, इसलिए कि
शैतान आहिस्ता आहिस्ता ये क्रेडिट कार्ड का सिस्टम बनाया है इसने, तो जो वेस्ट में रहते हैं और आते जाते हैं या मेरी बात सुनेंगे तारीफ करेंगे उनका तरीका, अच्छा नहीं है तुम्हारे पास चलो 0% पे ले लो, उसके बाद जनाब 0% की शर्त रखी होती है वो आपको पता नहीं चलती, फॉर्म इतने बड़े भराए होते हैं एक एक जुजियात लिखी, वो तो उसमें लॉयर्स को लाखों डॉलर दे के फॉर्म तैयार करते हैं, आप सोच भी नहीं सकते। छोटे से मिसाल देता हूँ, ये भी तकरीबन 25 साल पुरानी बात है कि एक क्रेडिट कार्ड लिया था और उन्होंने गलत बिल भिजवा दिया, मैंने उनको लेटर भिजवा दिया कि ये गलत है, मैं कुंभ में था मैंने लेटर भिजवा दिया कि बिल गलत आया पोस्ट से, उस वक्त ई मेल दायरे में हमारे पास नहीं हुआ करते थे, वो लेटर उन्होंने ले लिया लेकिन रिसीविंग नहीं दी, उसका नतीजा ये हुआ कि इंटरेस्ट चढ़ता गया, वो 7,000 रुपये चंद सालों में 70,000 रुपये में तब्दील हो गए। फिर मैंने पूरा केस किया, लड़ा, मैंने कहा उस जमाने में 70 अभी भी मुश्किल है लेकिन उस जमाने में 7,000 के मुकाबले में 70,000 देना तो जनाब भेजा के घर पे के को उठाए करो, खैर अल्लाह ताला ने करम किया और हम केस जीत गए और उसी 7,000 के बाद हमारी पूरी हो। ये एक मुसीबत है, क्रेडिट कार्ड मुसीबत है, कोशिश कीजिए इसको इस्तेमाल ना करें, लेकिन शरीयत कहती है कि अगर जो आपको लिमिट मिली हुई उस लिमिट में अगर आप इस्तेमाल करते हैं और आपको कोई फाइन नहीं देना पड़ता तो कोई मुश्किल नहीं, और अगर किसी वजह से मसलन ओवर हो गया तो वो फाइन है वो उन पैसों पे सूद नहीं, ठीक है वो कैलकुलेशन उनकी चलती हैं। इसलिए नसीहतन ये है कि क्रेडिट कार्ड की डेट को आगे ना बढ़ने दें, और उससे बड़ी नसीहत यह है कि क्रेडिट कार्ड को इस्तेमाल ही ना करें। अगला नुकता है स्टॉक एक्सचेंज, अक्सर लोगों का अगरचे के मामला नहीं है लेकिन तकरीबन आप लोगों की बरकत से 700-800 लोग पूरे हफ्ते में बातों को सुन लेते हैं यूट्यूब पर, और कुछ लोग आगे बढ़ाते हैं अल्लाह उनको ज़्यादा ख्याल दे तो उनका मसला हल हो जाता है, फिर वहाँ से सवाल भी आ जाते हैं तो इसका सवाब भी आप लोगों को मिलता जाता है कि थोड़ी देर बर्दाश्त कर लें। देखिए स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार करने में कतन कोई हर्ज नहीं है, सिर्फ कारोबार उस चीज़ का करेंगे जिसमें आप नकदन दे सकते हैं, इतनी छूट तो है कि सुबह आप खरीदें और शाम तक पेमेंट कर लें, वो मसला नहीं, लेकिन शर्त एक है और वो ये कि जो कारोबार कंपनी कर रही है उस कंपनी का कारोबार हराम ना हो, शराब का ना हो, सुअर का ना हो, या मसलन यहाँ पर तो नहीं है नाइट क्लब्स का ना हो, या मसलन जुए के गैम्बलिंग जो होते हैं स्टेशन उनका ना हो, तो फिर आपका उसमें स्टॉक एक्सचेंज में डालना कोई ऐप नहीं है। फिर नसीहत करता चलूँ इसलिए कि रहता हूँ अंदर मार्केट में, चीज़ों को नज़दीक से देता हूँ कि स्टॉक एक्सचेंज वो जगह है जहाँ से छोटे इन्वेस्ट करने वाले थोड़ी देर के लिए तो फ़ायदा ले सकते हैं, लॉन्ग टर्म में फ़ायदा नहीं ले सकते, ये इतनी आसानी से कमाई जाने वाली चीज़ जो हमारे दोस्त पिछले चंद सालों में नुकसान उठा चुके हैं, जब हमने उनसे स्टेटिस्टिकली तो वो छोटे छोटे इन्वेस्टर थे, 5 लाख 10 लाख 5 लाख 10 लाख और रोज़ के ऊपर करते थे, और जब मार्केट गिरना शुरू होती है तो फिर वो बच नहीं सकते हैं और नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसलिए करें कोई मसला नहीं, तिजारत है, शरीयत ने जायज़ करार दिया, लेकिन बहुत ही ज़्यादा एहतियात से, और बाज़ लोग आकर बहुत ही ज़्यादा सब बाग दिखाते हैं कि यूँ हो जाएगा यूँ हो जाएगा यूँ हो जाएगा, अगर ये हो जाता तो वो ख़ुद भी ऐसा कर लेते। वो एक अखबार में तस्वीर आई थी कि एक अंगूठी तस्वीर बेचने वाला, वो उसने लिखाया हुआ आइए अंगूठियाँ लीजिए दुआएं लीजिए और अपनी किस्मत बदल लीजिए, तो नीचे अखबार वाले ने लिखा था कि ताज्जुब की बात है किस्मत बदलने वाली चीज़ें देने वाले की अपनी किस्मत दे के वो फुटपाथ पे बैठ के हमने पथारे पर चीज़ें बेचे, बहरहाल ये चीज़ें अपनी जगह पर मौजूद हैं इतनी आसानी से, खासकर आजकल जिस चीज़ में लोग बहुत ज़्यादा फंस रहे हैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा फौरन फौरन माना सामने आ जाएगी, ये जो डबल शाह वाला चक्कर है ना इससे बच के रहें, ये डबल शाह वाला चक्कर 100% सूद पे मबनी है, रेबा पे मबनी है, और असल ये है कि वो खेल खेलते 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 एक वक्त ऐसा आता है, यानी कुंभ में भी हमने देखा, इस वक्त भी हमने बाज़ कुंभ के लोगों को इसमें मुश्किल में फंसते देखा, अब पाकिस्तान में तो हम देख ही रहे हैं कि लोग कहते हैं जनाब आप पैसे रखवा दें और हम आपको मसलन दो बराबर देंगे ये तरह देंगे, एक तो 21 बुनियाद पर दे रहे हैं, डबल कैसे दे रहे हैं, सूद ही है उसके अलावा कुछ नहीं। दूसरा ये कि तुम क्या काम करते हो कि अपना भी फ़ायदा रखते हो अपना खर्च भी निकालते हो उसके बाद भी तुम
डबल करके दे रहे हो, जब अंदर आप जाते हैं तहकीकात, मैंने बहुत गहराई में चीज़ों का मुताला किया, इसलिए छोटे छोटे जुमलों में बात को समझा रहा हूँ। डबल शाह नाम की चीज़ अल्लाह ताला ने दुनिया में नहीं रखी सिवाय इबादतों में। आप इबादत करें आपको डबल नहीं, कर्ज हसाना दें आपको चंद हज़ार मरतबा, और अगर आप अल्लाह की राह में सदका दें तो वो डबल शाह नहीं 700 मरतबा हो जाएगा, वो अल्लाह ताला ने गारंटी दी। बाकी किसी को आप दें, अब उसका तरीक़ेकार समझा दें। अगर अब इसका मतलब ये नहीं कि किसी को आप तिजारत में ना दें, उसका एक छोटा सा तरीका है, वो ये कि जब आप किसी से तिजारत के लिए पैसे दें तो उनसे आप फिक्स की शर्त नहीं कर सकते। मसलन आपने कहा कि ये, या कोई आपके पास आए कि मुझे 10 लाख रुपए दे दो, मैं तुमको माहाना कुछ ना कुछ फ़ायदा देता रहूँगा, साल के आखिर में हिसाब करेंगे, अगर फ़ायदा हुआ तो तुमको और मिल जाएगा, अगर कम हुआ तो मैं तुमसे वापस ले लूँगा। ये क्या है? ये मुतालबा है, सही मुतालबा है, शरीयत इसकी इजाज़त देती है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। इसमें जो ले रहा है उसे चाहिए कि कोई भी एक अमाउंट, मसलन लाख रुपए पे 200 रुपए, 2000 रुपए, 2 लाख, मुझे नहीं मालूम, सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ, लाख रुपए पे 200 रुपए दे दूंगा, 300 रुपए दे दूंगा, साल के आखिर में मसलन 3600 रुपए दे दिए, अब हिसाब कर लो तुम्हारे तिजारत में क्या हुआ, अगर फ़ायदा है 2-4 रुपए, 100 रुपए ऊपर देना है ऊपर दे दो, नुकसान हुआ थोड़ा सा वापस ले लो, फिक्स नहीं करना कि मैं लाख पे 2000 रुपए दूंगा, और आप भी फिक्स करके नहीं ले सकते, इसलिए कि ये मुजारबा नहीं है, ये शरअन कम्प्लीटली रिबा है जिसकी शरीयत इजाज़त नहीं देती। पहले वाले तुझे मोहम्मद आल मोहम्मद का वास्ता, हमें रिबा और हराम से बचने की तौफीक अता फरमा, तेरी इताअत की लज्जत अता फरमा, हमारे इक्तिसादी मसाइल को हल फरमा, परेशानियों को दूर फरमा, जहाँ जहाँ मोमिन मोमिनात उनकी जान माल आबरू की हिफाजत फरमा, बेगुनाह असीरों को आज़ाद फरमा, पालने वाले हम सब की आकबत बखैर फरमा, हमारे इमाम को राजी फरमा, उनकी दूर में ताजीम फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलअस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला अल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहात वतवासौ बिलहक वतवासौ बिस्सब्र, सदक़ल्लाहुल अलीउल अज़ीम। शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन तक्वा अख्तियार कीजिए कि यही कामयाबी का रास्ता है। एक बहुत ही खिदमत गुजार आलिम दीन हुज्जतुल इस्लाम मुस्लिमीन मौलाना यूसुफ मस्जिद साहब का इंतकाल हो गया परसों, 2 दिन पहले, अल्लाह ताला रहमत करे। बहुत ही खामोशी से, अगर आपने तारीख में उलमा का सुना हो कि जिनका पता नहीं चलता था क्या काम करके जाते, ये उनमें से थे कि उन्होंने खामोशी से पूरे पाकिस्तान में बच्चों के मकतब की बुनियादें डाली, आगे बढ़ाए, जिस तरह तंजीम निकाते को अल्लामा गुलाम असगर साहब मरहूम अल्लाह मुकामन चलाया, फिर दीन की तरीज के लिए उन्होंने दुनिया में बहुत सी किताबें छपवाईं, बहुत से काम की, और आयतुल्लाह मखबूज रहमतुल्लाह अलैह के मुतमद थे, आयतुल्लाह सिस्तानी, आयतुल्लाह हाफिज़ बशीर साहब, आयतुल्लाह दूसरे महाराजे के राम, सब उनका एहतराम करते थे, और हम समझते हैं कि एक बहुत बड़ा नुकसान है, पालने वाले इन्हें जन्नत पहले बेहतर सलाम के साथ जगह था पाना, और इनके नेक कामों को इनके घर वालों को आगे बढ़ाने की तौफीक अता करना। एक और दुरूद पढ़े मोहम्मद, मौजूदा हफ्ते जो आ रहा है उसमें आज से आइंदा जुमे तक में एक हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की है, दूसरा लैलतुल रगाइब माह रजब की पहली शब जुमा रोज़ा रखें और उसके बाद रात की एक नमाज है वो पढ़ें, बहुत सवाब है। अब आज लोग कहते हैं कि इसकी कोई सनत नहीं, तो हम गुरबत की नीयत से पढ़ लेंगे अगर आपको ये मुश्किल लगती है, ताकि रोज़े का सवाब, अगर कज़ा रोज़ा है, माह रजब शाबान शुरू हो रहा है, मुबारक महीने शुरू हो रहे हैं, रोज़ा रखिए, तौबा कीजिए, इस्तग़फ़ार कीजिए, और अल्लाह से इस दफ़ा ऐसी दोस्ती कर लीजिए कि दोस्ती कभी ख़त्म ना हो, इसलिए कि ये दोस्ती खूबसूरत भी है, शीरीन भी है, दिल को इत्मीनान दिलाने वाले भी है, और जिसका दोस्त अल्लाह हो गए उसे किसी की परेशानी नहीं है। योम हज़रत अबू बकर मनाया गया, हम तो कहते हैं कि भाई अपने बुज़ुर्गों को याद करो, तुम लोग अपने बुज़ुर्गों को याद ही नहीं करते, अगर तुम अपने बुज़ुर्गों को याद करो तो तुम्हें पता चलेगा कि उन्होंने क्या कहा, कैसे कहा, मरते वक्त क्या नसीहत की, कैसे फरमाया, काश मैं अपनी ज़िंदगी में 3 काम ना करता, चीज़ें पता चले सामने, ना सऊदी अरब में होता है ना दूसरे मुल्कों में होता है, तो तुम लोग उन लोगों को भी कहो।
सिर्फ तारीख से साबित कर लो कि ये चीज इस दिन है। मसलन हजरत उमर के बारे में ये जो है पहली मुहर्रम मनाते हैं, खुद उनकी किताबों से, आइए हमसे पूछ लीजिए, आपकी किताब से पहली मुहर्रम साबित नहीं है, ज़िलहज की कोई तारीख साबित है, अब तुम पहली मुहर्रम को क्यों लेकर आ रहे हो? इसको थोड़ा सा हल कर लो ताकि हमारे तुम्हारे इख्तलाफात थोड़े कम हो। तुम हमें मना करते थे ये जुलूस क्या निकालते हो, ये सब क्या करते हो, अब तुमने देखा कि नहीं चीज़ तो अच्छी है तो तुमने कॉपी कर लिया, कोई बात नहीं, हमें तो बुरा नहीं लगता है, लेकिन तुम अपने पुराने मौक़ को फिर ज़रा सा वो उसको भुला दो कि वो मौक़ गलत था। तो ठीक है, अगली चीज़ ये है कि जनाब उम्मे कुलसूम बिनते अमीरुल मोमिनीन सलाम की भी वफ़ात का दिन आ रहा है और महफिल मुर्तज़ा का जो बहुत बड़ा सानिया और वाक़िया हुआ था जिसमें वाकई बहुत बड़े नुकसान हुए थे, वैसे तो हर शहादत बहुत बड़ा नुकसान होती है, उसकी भी याद है 25 फरवरी को इंशाल्लाह उसको याद में रखेंगे। दो या तीन चीज़ें मैं अर्ज़ करता चलूँ। एक ये जो सूबे में किसी की आवाज़ उठाने पर उसे कत्ल कर दिया जाता है, ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। एक सहाफ़ी को कत्ल किया गया, उसने बात चीज़ों की आवाज़ उठाई। अब ये पिंग पोंग गेम जो मरकज़ और सूबे के दरमियान खेली जाती है, जैसे अभी ये सांस का मसला और लोगों के मरने का मसला बहुत सीरियस मसला है, मैंने गहराई तक जाके चेक करवाया, जिम्मेदार आदमी उससे कोशिश करता हूँ कि चीज़ों को जिस सोयाबीन के बारे में कहा जाए, मेरी तहकीक बता रहा, बाकी अगर आप कुछ और लाएंगे तो मैं तस्लीम हूँ, इसलिए कि तहकीक में इंसान सिवाय कुरान की किसी और चीज़ को खती नहीं कह सकता। मेरी तहकीक ये है कि सोयाबीन का जो जहाज ऑफलोड कर रहे थे मजदूर, वीडियोस मौजूद हैं, उनको तो कुछ भी नहीं हुआ है, वो बिल्कुल सही सालम है, और उससे 400 गज 500 गज या मसलन 1 किलोमीटर के फासले में सारा कुछ हुआ तो फिर क्या मसला हुआ? पहले आपने कहा कि जनाब कंटेनर में से निकला है, फलाना निकला है, फलाना निकला है। मैं समझता हूँ जो एनवायरमेंट की जिम्मेदार एजेंसी है, इस वक्त नाम जहन से निकल गया है, उसको चेक करना चाहिए ये इंडस्ट्रीज का जो केमिकल वेस्टेज दरिया की तरफ जाता है, वो वेस्टेज पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ वो कहीं से लीक हुआ है, बाहर आया है, बढ़ता जाता है ना, और ये केमिकल कुछ ना, ये तो धमाका नहीं हुआ वरना बहुत बड़ा धमाका होना चाहिए। ये लीकेज जो है इस बात का बाइस बनी है, जो अहल है मेरी हेल्प किया करें, मुझे गाइड किया करें, लेकिन मैंने पूरे क्योंकि 14 लोग कल तक मेरी रिपोर्ट ये मारे गए, अब ये तो नहीं हो सकता मेरे अपने ही कम्युनिटी के लोग अगर मारे जाए तो मैं शोर करूं, बाकी चुप रहूं, नहीं हो सकता। ये किसी के घर में रोटी कमाने वाले थे, किसी बच्चे थे, घर के अफराद थे, ये ज्यादती हुई है, और मैं दोनों पार्टीज को रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे मसाइल को पिंग पोंग बॉल ना बनाएं, और खुसूसन पीटीआई की हुकूमत मरकज में और सिंध की हुकूमत सिंध में, पीपल पार्टी की हुकूमत सिंध में, दोनों बैठ के अवाम के मफाद में काम करें। ऐसा ना हो कि अवाम वो काम शुरू करे जो मैंने एक बार कहा था, मैं रिपीट नहीं करने वाला हूँ, इसलिए उसका मुझे बहुत नेगेटिव जवाब आया था कि अवाम तंग आके कुछ भी कर सकती। एक शहर में जो आपको पूरे पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह उसकी बरकत से फायदा पहुँचता है, 14 लोग मर जाए, 100-125 से ज़्यादा लोग मरीज हो जाए, अभी जनाब तहकीक हो रही, दुनिया मजाक उड़ाती है तुम्हारा, दुनिया तुम पर भरोसा नहीं करेगी, इसलिए इसको ख़त्म करें। क्या कहते हैं, वो सहाफ़ी को कत्ल किया गया, एक डॉक्टर था जिसने अच्छा खासा बाहर से पढ़ा लिखा डॉक्टर आया था, सिंध में खिदमत कर रहा था, वो भी उसे भी शहीद कर दिया गया। हमारे लिए मैं PSL को पूरी तरह से कंडेम करता हूँ, ऑफिशियल स्टेटमेंट देता हूँ, तुमने कुरान और सुन्नत की धज्जियाँ उड़ा दी, तुमने मेरी बेटियों को नचवाया, और वो उरियानी और फहाशी की कि जिसका कोई दूसरा बदल सामने नहीं आ सकता है। क्या ये PSL की इफ्तिताह में होने वाले रक्स व मौसीकी और सुरूर और जो चीज़ें हुई हैं, मीडिया को चेक कीजिए आप, आपको पता चलेगा, आप पर वाजिब है कि आप इससे तनफ्फुर करें। मैं क्रिकेट से नफरत की बात नहीं कर रहा, क्रिकेट का इन बेहयाई और उरियानी और फहाशी से कोई ताल्लुक, क्रिकेट इज अ गेम मुझे भी अच्छी लगती है, मैं खेलता रहा, ठीक है इतना प्रोफेशनल नहीं गया, लेकिन मैं PSL में होने वाली खुदा न खास्ता कुरान की आयत के मुकाबले में चीज़ें, सूरह नूर की आयत इन लदीना युहिब्बूना अन तशिया फाहिशा लदीना आमनु, वो लोग जो पसंद करते हैं कि मोमिनों के दरमियान में इशाए फाहिशा, उनके लिए आदाब अलीम है। इसलिए खुदा रा अहले बैत के चाहने वाले इस
इशाए फहाशा है, चाहे उसमें एडवर्टीजमेंट हो, चाहे उसमें मसलन किसी भी तरह से, मौलाना मेरी तो नौकरी है मैं क्या करूं, हराम की नौकरी यजीद ने तुमको रखेगा तो करोगे, तुम नहीं कर सकते हो। छठे इमाम ने फरमाया था ना, जालिम का साथ देने वाला कयामत में जालिम के साथ मशहूर होगा। मैं पूरी तरह से पीएसएल के अंदर होने वाली क्रिकेट को मैं नहीं कह रहा, मैं फिर से कहूँ क्योंकि मुझे मालूम है बात को फिर टर्न किया जाएगा, इस मौलवी को समझ ही नहीं आती किसी चीज़ की। मैं क्रिकेट को कंडेम नहीं कर रहा हूँ, मैं पीएसएल में होने वाली उरियानी और फहाशी जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ अंजाम पाई है, और मैं उन उलमा को भी कंडेम करता हूँ जो खामोश बैठे। इमाम हुसैन के ज़माने में यही होता था, लोग चुप बैठे या उनका मुंह बंद कर दिया गया, एक पैसे डाल के हीरे जवाहरात डाल के, या उनके पास चाकू रखा के कह के चुप हो जाओ, खंजर सर पर गर्दन पर रख के चुप हो जाओ, नहीं हो सकता। हम हुसैन इब्न अली के चाहने वाले, ठीक है जितना हमसे हो सकेगा हम आवाज उठाएंगे, हम खराबकारी नहीं करते वहां पर, हम वहां जाके मुजाहरे नहीं करते, लेकिन हम यहाँ पर अपनी मस्जिद में बैठ के इसके खिलाफ आवाज उठाते हैं। मेरा साथ दीजिए, मैं कहूंगा मेरी इस क्लिप को काटा जाए और पूरे पाकिस्तान में उलमा को भेजा जाए कि क्यों तुम बेशर्मी से इतने खामोश बैठे हो जबकि अल्लाह के हुक्म का मुकाबला हो रहा है। एक गुरुद्वार पढ़ते हैं वहां, बहरे गांव की जमीन का मसला बहुत सीरियस होता जा रहा है, कोर्ट इतनी खामोशी अख्तियार कर रही है, अवाम बहुत परेशान, इसलिए कि अजीब व गरीब टैक्सेस, अजीब व गरीब तरीके से पैसे लिए जा रहे हैं। मैं नहीं कहता कि जनाब सही हो रहा है गलत हो रहा है, मैं कह रहा अवाम परेशान है। हुकूमत को चाहिए, कोर्ट्स को चाहिए, चीफ जस्टिस साहब को चाहिए कि आप इस पर फुल एक्शन लें। ऐसा ना हो कि बहरिया टाउन की एक बड़ी तादाद लोगों ने अपना पैसा इन्वेस्ट किया है, उसको नुकसान पहुंचे। और मैं एक नसीहत करूंगा उन लोगों को कि जिन्होंने मोमिनीन के लिए प्रोजेक्ट शुरू किए थे और अभी तक आगे नहीं बढ़ाया है। मोमिनीन सवाल करते हैं कि हमारे पैसों का क्या हुआ, हमारे प्रोजेक्ट का क्या हुआ, हमने अपने घर वालों की चूड़ियाँ और ज्वेलरी बेच कर ज़मीन खरीदी थी, आज तक उसका जवाब नहीं आ रहा। तो मोमिनीन उसका जवाब भी चाहते हैं। एक चीज़ इसकी तरफ, पिछले हफ्ते मैंने वादा किया था, मेहमान आए हुए हैं इसलिए नहीं बोलूंगा, मेहमान चले जाएं फिर बोलूंगा, वो ये कि आपको एकदम से टर्किश प्रेसिडेंट जो है इसके अंदर इस्लामी उम्मत की मोहब्बत कैसे नजर आने लगी, ऐसे कैसे होने लगा कि जनाब इस्लामी एक वो सेटअप होना चाहिए। और वो ऐसी थी ना, उसका हमने ऐसे देख लिया। मैं बहुत क्लियर स्टेटमेंट दे रहा हूँ, आई डोंट केयर इसका रिजल्ट क्या होता है, जिंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में है। टर्की इस वक्त सऊदी अरब के मुकाबले में खड़ा होकर इस्लामी उम्मत की लीडरशिप हाथ में लेना चाहता है, और इसको भी इसराइल और अमेरिका खड़ा कर रहा है। क्यों? इसलिए कि जो 100 साल का कॉन्ट्रैक्ट हुआ था कि उस्मानिया सल्तनत के बाद ये लोग अपनी ज़मीनों की तरफ नहीं बढ़ेंगे, अपनी चीज़ों की तरफ नहीं बढ़ेंगे, थोड़ा सा नेट पे चेक कीजिएगा तो आपको पता चलेगा वो 100 साल ज़ाहिरन 2023 में ख़त्म होने वाले। और सऊदी अरब ने जो किया जैसे किया वो अपनी जगह पर छोड़ दीजिए, लेकिन टर्की जो है ना वो एक ऐसी सूरत हाल में आगे बढ़ने वाला है कि फिर हम बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करेंगे, और उसके बाद फिर पता नहीं क्या सूरत हाल होती है। इसलिए मैं हुकूमत को नसीहत करता हूँ, एकदम किसी को धक्का ना दे दें और एकदम किसी को गले न लगा लें, इसलिए कि तुर्की की तारीख बहुत ही अजीब व गरीब तारीख रही है और इसमें मुसलमानों का खून होता रहा है। और इन्होंने अब जो परचम उठाया है, माती मोहम्मद को फिर भी मैं मुखलिस समझता हूँ, उसकी एज भी वो हो गई कि वो चाहता है कि कुछ होके चला जाए, और इसीलिए इंतखाबात लड़े और सब कुछ हुआ। मैं मैंने से किया था सारी चीज़ें तफसीलात मैंने जान, लेकिन मैं टर्की से पाकिस्तान को होशियार करता हूँ कि ये हमारा दोस्त नहीं बन सकता और ये हमारे लिए बाद में प्रॉब्लम करेगा। अगला मसला कोरोना वायरस का है कि ये फैल चुका, कुंभ में भी आया है, पाकिस्तान में इत्तलात नहीं दी जा रही। मैं मीडिया से रिक्वेस्ट करता हूँ कि लोगों को मुत्तला रखें ताकि ये मुत्तला रखने से कोई नुकसान नहीं होता, आपके जनाब दुनिया में बात फैल जाएगी, चाइना सब जगह बात निकली, यूरोप में हुआ, जहाँ पर भी हो मुत्तला रखें ताकि लोग एहतियात करें। आप खबर नहीं देंगे, लोग कन्फ्यूजन का शिकार रहेंगे, मुश्किलात बढ़ जाएंगी,
اور اس کے بعد پھر پتہ نہیں صورتحال کتنی خراب ہو جائے. آپ سے تو کنٹرول ہونے کی کوئی بات ہے ہی نہیں, اس لیے کہ دوائیں نقلی ہیں. اور میں پولیو والے اسٹیٹمنٹ پر قائم ہوں, مجھے مت کہیں کہ آپ پولیو کے خلاف ہیں. میں پولیو کے خلاف نہیں, یعنی پولیو ویکسینیشن کے خلاف نہیں ہوں. میں ان ویکسینز کے خلاف ہوں جن کی ڈیٹس گزر گئی, جن کو استعمال کر کے وہ وائرس کا اسٹرین کہ جو دنیا میں ختم ہو گیا تھا وہ آپ کے پاکستان میں پھر کیسے آ گیا, کہاں سے آ گیا, اور کون اتنے مخلص ہیں جو ہمیں پولیو اتنی سستے میں یا مفت میں دے رہے ہیں, کیا مسئلہ ہے. اس لیے حکومت, ابھی علماء کا ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ پولیو وائرس کا جو کیا کہتے ہیں ویکسین ہے وہ شرن جائز ہے. اس میں کوئی مشکل نہیں, ان علماء کو اس کی تحلیل کر کے بتاؤ کیا کیا چیزیں اس میں موجود ہیں. اور جو پولیو وائرس ان ویکسین کے پلانے کی وجہ سے بچوں میں گئے اس کے ذمہ دار کو ابھی تک تم نے موت کی سزا نہیں دی. ایک بار کر کے دیکھ لو تم کو پتا چل جائے گا. اور میں عمران خان سے کہوں گا کہ یہ جو سوشل میڈیا کے قوانین لا رہے ہیں, یہ بہتر ہوتا ہے کہ پہلے ان کے جو اسپیشلسٹ لوگ ہیں ان سے مشورہ کر لیں. آپ ایک چیز کر جاتے ہیں اس کے بعد پھر یو ٹرن لیتے ہیں, اس سے بہت ہی زیادہ قوم و ملت کی چپکی ہوتی ہے. نیب کے ہاتھ پیر کاٹ دیے گئے, پیر باندھ دیے گئے, کوئی فائدہ نہیں ہوا. میں نے 1.5 سال پہلے کہا تھا کہ بہت زیادہ امیدوار مت رہیے گا, دیکھ لیجیے کوئی ہوا 70-80 لوگوں نے درخواست دے دی کہ ہم تو جو نیا آرڈیننس ہے اس کے مطابق مجرم ہی نہیں سکتے, ہمیں آزاد کر دو. بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے اربوں خربوں ڈالر کھائے ہیں, اس پہ تم ہاتھ رکھ نہیں سکتے ہو. چھوٹے چھوٹوں کو پکڑتے ہو, بیچاروں کو جیل میں ڈال دیتے ہو. پر میرا کام نصیحت کرنا تھا. ہمارے گمشدہ افراد کا مسئلہ ابھی حل نہیں ہوا, ہمارے شہدا کے قاتلوں کا مسئلہ حل نہیں ہوا, جس کو میں ٹائم ٹو ٹائم اٹھاتا رہتا ہوں. اور درخواست کروں گا کہ ماہ رجب میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے بہت نزدیک کیجیے, اس لیے کہ یہ خوبصورت مہینے ہیں, یہ وہ روحانیت کے مہینے ہیں جس میں خصوصی دعائیں ہیں, خصوصی مناجات ہیں, نمازیں ہیں, روزے ہیں, جتنا ہو سکے کر لیجیے, اس لیے کہ کسی کا کچھ پتہ نہیں کب اس کو موت آ جائے اور وہ اللہ کی بارگاہ میں جائے. تو جب دوست کی بارگاہ میں جائے گا تو دوست نے اس کو ویلکم کرنا ہے اور اس کو خوش رکھنا ہے, ناراض نہیں کرنا. پالنے والے تجھے محمد والے محمد کا واسطہ, عاقبت بخیر فرما, پریشانیاں دور فرما, دعاؤں کو قبول فرما, جہاں جہاں مومن ان کی جان مال آبرو کی حفاظت فرما, ہمارے پیارے ملک پاکستان کے مسائل کو حل فرما دے, زمانے کے امام کو ہم سے راضی فرما, ان کے ظہور میں تعجیل فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمده ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.